तो गाइस हम लोग आज गाँव गए थे, वहाँ पे ट्रैक्टर पे बैठे हम लोग टहल रहे थे, तो वहाँ अचानक से जैसे ही ये मुड़ा है ट्रैक्टर, ये देख सकते मुड़ा है, तो पीछे जो ट्रॉली थी वो बिल्कुल अंदर बैठ गया था टायर, लेकिन हाँ, वो अपने आप निकल गया था। तो वहाँ पे खेत पे जा रहे हैं हम लोग अब, ये सब रास्ते देखो कैसे कच्चे-वच्चे हैं, सब ये रास्ते बिल्कुल पूरे कच्चे हैं, ये हम लोग हैं जा रहे हैं।